जय हिंद। अगर आप सभी ऑनलाइन आ गए हैं तो हम आगे की फिजिकल एजुकेशन की क्लास स्टार्ट करते हैं। आई कैन सी टुडे फिजिकल एजुकेशन क्लास फॉर 12th क्लास स्टूडेंट्स एंड द चैप्टर फर्स्ट प्लानिंग इन स्पोर्ट्स सेशन 3। कल हमने प्रैक्टिस की थी कि व्हाट इज टूर्नामेंट, व्हाट इज चैंपियनशिप, व्हाट आर फिक्स्चर्स एंड हाउ वी ड्रॉ फिक्स्चर्स इन सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट। उसी के रिवीजन में हम क्विकली चलेंगे कि कल हमने जो किया था सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट की हमने प्रैक्टिस की थी। अभी हमने जो नॉर्मल स्टेप्स थे आपको बता दिया था। द फर्स्ट थिंग इज नंबर ऑफ टीम्स, देन नंबर ऑफ टीम्स इन अपर हाफ लोअर हाफ, नंबर ऑफ बायज, देन नंबर ऑफ बायज इन अपर हाफ लोअर हाफ एंड देन द नंबर ऑफ राउंड्स एंड द फिक्स्चर। कल हमने बनाया था 11 टीम्स का फिक्स्चर। आज एक शॉर्ट एग्जांपल के साथ जिन बच्चों को नहीं समझ आया हो वो फिर से एक फिक्स्चर्स को देख लीजिए। नाउ वी आर टेकिंग नंबर ऑफ टीम्स, फॉर एग्जाम्पल number of teams are 13. Okay, now we will take 13 number of teams, then number of teams in upper half, formula same, n plus 1 divided by 2 is equal to 7. Number of teams in lower half, n minus 1 divided by 2 is equal to 6. Okay, now write down here the number of teams. 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Students, we are making this fixture according to single knockout tournament. Okay. Now, number of buys. The formula of finding number of buys is next power of 2 minus number of teams. So, after 13, what is the next power of 2? 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2, 4 2s are 8, 8 2s are 16. So next power of 2 is 16. Number of buys is 16 minus 3 is equal to 3. Number of buys in upper half. Opposite this formula. NB minus 1 divided by 2. How many buys? Upper half mein 1. And then number of buys in lower half. NB plus 1 divided by 2 is equal to 2. अपोजिट हो गया। अपर हाफ में अगर हमारी टीम ज्यादा थी तो बायस की संख्या वहां कम होगी और लोअर हाफ में टीम हमारी कम है एज कंपैरिजन टू अपर हाफ तो बायस की संख्या वहां पर ज्यादा होगी। अब फर्स्ट बाय हम किसको देते हैं? टोटल नंबर ऑफ बायस आर 3, देन फर्स्ट बाय गोज टू नंबर ऑफ मैचेस आपका होगा एन माइनस 1 एंड नंबर ऑफ राउंड्स इक्वल टू द नेक्स्ट पावर ऑफ 2। तो 4 आया था हमारा नेक्स्ट पावर ऑफ 2 में, 2 1 2, 2 2 4, 4 2 8, 8 2 16, देन 4 राउंड्स विल बी देयर। So here, we will mark line here, upper half, this one is lower half. We supposed to give 3 buys. So first buy goes to the lower half, lowest team, B1. And second buy go to the upper half, upper team, B2. And third buy goes to the lower half, upper team, B3. There are only 3 buys. Agar fourth buy bhi deni hoti, to kisko jati wo upper half ki lowest team ko. इसी तरह ये सीक्वेंस बाइज का फॉलो होता रहता है। ओके, फर्स्ट राउंड में हम मैच कराएंगे 2 वर्सेस 3। इसी में स्टूडेंट्स एक बात आपको फिर क्विकली रिवाइज करा दें हम, अगर यहीं पे हमें सीडिंग करनी होती लास्ट ईयर के विनर और रनर अप की, तो जो लास्ट ईयर का विनर होता उसको हम यहाँ प्लेस करते टीम ए और उसको SB1 लिख देते सीडिड बाय 1 और बी टीम को यहाँ प्लेस करते, उसके बाद जो बाकी टीम्स की पोजिशन है वो ड्रॉ के अकॉर्डिंग डिसाइड होती और यहाँ पर भी हम सीडिड बाय 2 लिख देते। Okay, the first match between 2 and 3, 2 is the winner. Second match between 4 and 5, 4 is the winner. Third match between 6 and 7, 7 is the winner. Between 9 and 10, 11 and 12, 13 and 14. Now, the next round, second round, between 1 and 2, 1 is the winner. 4 and 7, 4 is the winner. 8 and 9, 8 is the winner. 12 and 13 teams and we are making fixtures of 15 teams. It's a bit mistake, so we have to put it here up to even. Yeah, and the next match is between 12 and 14. 12 is the winner. हमने 13 team ली थी fixtures के लिए, हमने 15 draw कर दिया था. That was a mistake. We will take here up to 13 only. वो mistake इसलिए पकड़ी गई कि जब fixture match नहीं कर रहा था तो हमें अपनी गलती खुद अगले round में पता चल जाती है. The third round
between 1 and 4, 1 is the winner. 8 and 12, 8 is the winner. And I told you yesterday as well, lower half or upper half ki teams final mein aake final match ke liye bithti hain. 1 is the winner and 8 is the runner up of this event. Hopefully you all got it. What is the single knockout tournament and how to make pictures in single knockout tournament. Now, we will go further. League tournament. Knockout tournament में जहां decision होता है आपका match के साथ साथ ही वहीं league tournament में decision होता है आपका point base पे. Winner जो team होगी उसको दिए जाएंगे 2 points. Loser 0 point and if draw is there then 1 point. League tournament क्या है बेटा? एक ऐसा tournament जिसमें हर team को हर team के साथ खेलने का मौका दिया जाता है. Single league tournament and डबल लीग टूर्नामेंट और पॉइंट बेस पर टीम का सिलेक्शन होता है. अब इसमें भी हमें सेम जो कुछ पॉइंट्स हैं वो नोट डाउन करने पड़ेंगे. द फर्स्ट इज नंबर ऑफ टीम्स. लीग टूर्नामेंट का अगर फिक्स्चर्स आपका जो सिलेबस है उसमें टू टाइप्स के फिक्स्चर्स आपको बनाने हैं, साइक्लिक मेथड के अकॉर्डिंग एंड स्टेयरकेस मेथड के अकॉर्डिंग. एंड देयर इज वन मोर टाइप ऑफ फिक्स्चर्स इन लीग टूर्नामेंट, दैट इज टेबुलर मेथड. वो आपके सिलेबस में नहीं है तो हम दो ही मेथड्स को यहां फॉलो करेंगे, स्टेयरकेस मेथड एंड साइक्लिक मेथड. बहुत इजी है. जैसे स्टेयर के सीढ़ियां जो चढ़ने का होता है तो जैसे सीढ़ियां होती हैं उसी शेप में ये फिक्स्चर बनता है. और जो साइक्लिक मेथड है उसमें जैसे साइकिल का पहिया गोल गोल घूमता है तो वो शेप फिक्स्चर की जो शेप है वो राउंड सर्कल में जाती है. मतलब कंप्लीटली सर्कल नहीं बनता है लेकिन टीम्स का जो रोटेशन होता है राउंड शेप में होता है. दैट्स व्हाई कॉल दिस इज साइक्लिक मेथड. ओके, लीग टूर्नामेंट अगर नंबर ऑफ टीम्स हमने यहाँ मेंशन कर दिया जितनी भी है उसके बाद निकालेंगे हम नंबर ऑफ मैचेस. कितने मैच होंगे तो इसका एक फॉर्मूला है. नॉकआउट टूर्नामेंट का था फॉर्मूला n माइनस वन. लीग टूर्नामेंट में होगा n n माइनस वन डिवाइडेड बाय टू. अगर आप सिंगल लीग टूर्नामेंट की बात करते हैं तो n n माइनस वन डिवाइडेड बाय टू. फॉर एग्जांपल नंबर ऑफ टीम्स आर 10, सो द नंबर ऑफ टीम्स आर 10, द नंबर ऑफ मैचेस n कितना 10, 10 माइनस वन डिवाइडेड बाय टू इज इक्वल टू 45. एंड इफ यू आर टॉकिंग अबाउट डबल लीग टूर्नामेंट तो नंबर ऑफ मैचेस क्या होंगे, n n माइनस वन डायरेक्टली n n माइनस वन. दिस इज 90 मैचेस. दिस इज सिंपल वन मार्क क्वेश्चन. स्टूडेंट्स कैन कम इन ऑब्जेक्टिव टाइप. इफ नंबर ऑफ टीम्स आर 9 फाइंड द नंबर ऑफ मैचेस अकॉर्डिंग टू सिंगल लीग टूर्नामेंट. और इफ नंबर ऑफ टीम्स आर 15 फाइंड द मैचेस अकॉर्डिंग टू डबल लीग टूर्नामेंट. डबल लीग के अकॉर्डिंग जो आपका फिक्स्चर्स बनेगा तो यू शुड नो अबाउट हाउ टू फाइंड आउट द मैचेस. कितने मैच आपके एक लीग टूर्नामेंट होंगे डिपेंड्स अपॉन द नंबर ऑफ टीम्स. ओके, और नंबर ऑफ जो राउंड्स हैं वो हम साथ के साथ बात करेंगे कि जब हम जैसे फिक्स्चर्स बनाएंगे. नाउ कम टू द लीग टूर्नामेंट फिक्स्चर्स. द फर्स्ट वन इज वी आर डिस्कसिंग हियर साइक्लिक मेथड. साइक्लिक मेथड जब आप करते हो तो इसमें एक चीज ध्यान देना कि अगर आपका इवन नंबर ऑफ टीम्स है, ध्यान रखना बेटा, साइक्लिक मेथड में आपके बाय दी जाएगी. स्टेयर केस मेथड में कोई भी बाय लीग टूर्नामेंट में नहीं दी जाती अगर स्टेयर केस मेथड के अकॉर्डिंग फिक्स्चर बनता है. साइक्लिक मेथड में बाय कब दी जाएगी, जब नंबर ऑफ टीम्स आर इन ऑड नंबर्स. अगर इवन नंबर है 2, 4, 6, 8, 10 तो इस केस में आपको कोई बाय नहीं दी जाएगी. लेकिन अगर 3, 5, 7, 9 इस रेशो में टीम्स हैं तो आपको बाय देनी पड़ेगी और हर राउंड में एक टीम को बाय दी जाएगी. तो सिमिलरली जब सर्कल घूमेगा साइक्लिक मेथड आएगा उसमें तो हर टीम को हर राउंड में एक टीम को एक राउंड में बाय मिलेगी. तो जब सारे राउंड कंप्लीट होंगे हर टीम को बाय मिल चुकी होगी. साइक्लिक मेथड पहले हम फॉलो करते हैं आपका इवन नंबर ऑफ टीम्स में. अगर टीम्स की संख्या इवन है, फॉर एग्जाम्पल 6 टीम की संख्या आपके 6 है तो राउंड कितने होंगे इक्वल टू एन. राउंड भी आपके 6 ही होंगे. अगर आपकी संख्या इसमें इवन है तो राउंड आपका एक कम हो जाएगा इसमें n माइनस वन, और ओड होता है तो आपका सेम नंबर ऑफ टीम्स के बराबर जाएगा. अगर राउंड्स में आप कंफ्यूज भी हो जाओ कि कितने राउंड्स होने तो जब आप फिक्स्चर बनाओगे उनको काउंट करके लिख देना, वो मैच होगा, आंसर सही जाएगा. 5 राउंड्स है तो आप यहां राउंड मेंशन कर लीजिए 1, 2, 3, 4, 5. यहां 5 राउंड्स. अब देखो बेटा 6 टीम्स है हमारे पास, नंबर ऑफ मैचेस हमारा आ गया है. नंबर ऑफ मैचेस होगा हमारा n n-1 डिवाइडेड बाय 2. 6
minus 1 divided by 2. How many matches should be there? 15. In 5 rounds, in every round there will be 3 matches. ओके okay, अब आप यहां से इस हिसाब से हमें जो साइकिल का टायर घूमता है क्लॉकवाइज मोशन उस मोशन में हमें टीम्स को रोटेट करना है. सी हियर आप राइट डाउन कर दीजिए 1 यहां और इस 1 को राइट डाउन करके यहां पे होल्ड कर दीजिए सर्कल कर दीजिए इसके ऊपर देन 2 देन 3 4 5 6 फर्स्ट राउंड में 6 वर्सेस 1 टीम का मैच है 5 वर्सेस 2 एंड 4 वर्सेस 3 और जो रोटेशन है वो आपका ऐसे है क्लॉकवाइज मोशन में व्हाट इज दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड साइक्लिक मेथड. सेकंड राउंड में आ जाओ 1 की पोजीशन हम नहीं लाएंगे और बाकी टीम्स को हम रोटेट कर देंगे. 1 की पोजीशन सेम है तो 6 का जब हम ये राउंड ले रहे हैं तो 6 हमारा कहां गया 1 के नीचे 6 और उसके बाद क्या आएगा 6 जब यहां गया तो वापस हम सेम उसी रेशियोस को घुमा देंगे. 6 से इधर क्या था 2 3 4 5 वर्सेस सेकेंड राउंड में मैच है 5 वर्सेस 1, 4 वर्सेस 6, 3 वर्सेस 2. अगेन थर्ड राउंड 1 को होल्ड कर दीजिए फिर से अब हम 5 यहां इस प्लेस पर आ जाएगा 1 के नीचे 5, 6, 2, 3, 4. थर्ड राउंड में आपका मैच है 4 वर्सेस 1, 3 वर्सेस 5, 2 वर्सेस 6. नाउ फोर्थ राउंड 1 को होल्ड कर दिया हमने 4 को हमारा 5 के प्लेस पे आ जाएगा 4, 5, 6, 2, 3. फोर्थ राउंड में 3 वर्सेस 1, 2 वर्सेस 4, 6 वर्सेस 5. अब नेक्स्ट राउंड जो लास्ट राउंड है आप 1 को होल्ड कीजिए 3, 4, 5, 6, 2. 2 वर्सेस 1, 6 वर्सेस 3, 5 वर्सेस 4. स्टूडेंट्स ध्यान देना अगर इसके बाद आप कई बार कंफ्यूज हो जाओ कि 6 राउंड भी बनाओगे. फॉर एग्जाम्पल हम बना के देख लेते हैं कि जब हम 6 राउंड करेंगे तो ये पोजिशन यहां पर आ जाएगी तो 6 राउंड सिमिलर टू फर्स्ट राउंड हो जाएगा तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि आपने एक राउंड एक्स्ट्रा कर दिया है. तो जस्ट स्टॉप हियर 5 राउंड्स आर देयर. आपको फिक्चर ये समझ आ गया होगा साइक्लिक मेथड का. इफ एनीवन फाउंड डिफिकल्टी इन अंडरस्टैंडिंग प्लीज राइट अ कमेंट इन कमेंट बॉक्स आई विल एक्सप्लेन इट अगेन. ये तो था हमारा साइक्लिक मेथड के अकॉर्डिंग जब नंबर ऑफ टीम्स आर इवन नंबर. अब नंबर ऑफ टीम्स आर इन ऑड नंबर तो हमें क्या करेंगे ऑड नंबर है तो हमें बाय देनी पड़ेगी और हर राउंड में एक बाय एक टीम को दी जाएगी तो इसमें नंबर ऑफ राउंड्स हमारे बढ़ जाएंगे. जहां इवन नंबर ऑफ टीम्स होता है नंबर ऑफ राउंड्स होते हैं हमारे एन माइनस वन लेकिन अगर ऑड नंबर ऑफ टीम्स हैं तो नंबर ऑफ राउंड्स हमारे इक्वल टू एन होंगे. अब ऑड नंबर ऑफ टीम्स फॉर एग्जाम्पल हम लेते हैं 5 तो राउंड हमारे कितने हो गए 5. 5 टीम्स हमने यहां ले ली है तो राउंड हमारे कितने हो गए 5. अगर टीम्स 7 होती है 7 होती तो राउंड भी हमारे 7 होते लेकिन अगर टीम 6 होती तो राउंड हमारे 5 जाते. सेम थिंग नंबर ऑफ टीम्स आर 5. अब यहां नंबर ऑफ राउंड लिख लीजिए 1 2 3 4 एंड दिस वन इज 5. ओके अब हमें बाय देनी है नंबर ऑफ मैचेस विल बी देयर. अगर आप नंबर ऑफ मैच निकालना चाहें तो कितना आएगा नंबर ऑफ मैचेस n n minus 1 डिवाइडेड बाय 2 5 minus 1 divided by 2 10 matches will be there in the league tournament according to cyclic method. Okay. अब यहां पे हमें क्या करना है कि जहां हमने 1 को फिक्स किया था वहां सब जगह आप बाय लिख दीजिए बाय को फिक्स कर दीजिए 1 की पोजीशन पे. वेरी इजी मेथड टू मेक फिक्सचर अकॉर्डिंग टू साइक्लिक मेथड. आपका 1 मार्क क्वेश्चन आ सकता है ये इफ नंबर ऑफ टीम्स आर 5 and then how many matches will be there according to cyclic method in league tournament or if number of teams are 6 then how many matches will be there or how many rounds will be there how many buys will be given. This is one mark question we'll cover in the this fixtures. आपने buy यहाँ लिख दी और उसके बाद same cyclic method clockwise motion को आप follow कर दीजिए 1 2 3 4 5. अब जो first round है फर्स्ट राउंड में टीम नंबर 5 है उसको बाय मिल गई 4 का 1 से मैच है 3 का 2 से मैच है. वापस इसको सेम रोटेशन कर दिया है 5 1 2 3 4. यहां 4 को बाय मिल गई है 3 का 5 से मैच है 2 का 1 से मैच है. अगेन रोटेट 4 5 1 2 3. 3 को बाय मिली 2 का 4 से मैच है 1 का 5 से मैच है. अगेन रोटेट 3 4 5 1 2
टू को बाय मिली है, वन का थ्री से मैच है, फाइव का फोर से मैच है. द लास्ट वन टू थ्री फोर फाइव वन, वन को बाय मिली है, फाइव का टू से मैच है, फोर का थ्री से मैच है. आप इसमें देख सकते हैं कि कोई भी मैच इधर राउंड में सेम फिक्स्चर रिपीट नहीं हो रहा है. यहाँ फाइव को बाय, फोर को बाय, थ्री को बाय, टू को बाय, वन को बाय. अगर आप इसके बाद एक और राउंड बनाएंगे तो सेम ये राउंड रिपीट हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि आपने राउंड गलत बना लिया है. अब नंबर ऑफ मैचेस लिखने हो तो आप यहाँ से काउंट कर सकते हैं, और कितने मैच हुए हमारे, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन. कितनी बाय दी गई है, बाय विल बी इक्वल टू द नंबर ऑफ टीम्स ऑलवेज इन लीग टूर्नामेंट, सिंगल लीग टूर्नामेंट. जब भी आप बाय की बात करेंगे तो सिंगल लीग टूर्नामेंट में बाय हमेशा नंबर ऑफ मैचेस के बराबर होगी. वन टू थ्री फोर फाइव, फाइव बाय आर देयर. होपफुली यू गॉट इट. इट्स अ वेरी वेरी इजी फिक्स्चर्स, कंफ्यूज नहीं होना है. अब सेकेंड टाइप ऑफ फिक्स्चर्स वी विल डिस्कस. In league tournament, the another type of fixture is staircase method. आपको tabular method भी मैं एक छोटा सा highlight कर दूंगी एक बार से, बाकी वो आपके syllabus में नहीं है. Staircase method में कोई भी buy नहीं दी जाती है. One mark question can come. How many buy supposed to given if making fixtures as per staircase method in league tournament if number of teams are five? Listen. No buy will be given according to this fixture. अगर staircase method से आप fixture बना रहे हो तो किसी भी टीम को कोई buy नहीं दी जाएगी league tournament में. And number of rounds is always आपका n minus one. चाहे team old हो चाहे even हो, number of rounds आपके n minus one होंगे. और number of matches same n minus one divided by n, n minus one divided by two. अगर नंबर ऑफ टीम्स आपकी 10 है तो नंबर ऑफ राउंड्स होंगे 9, और मैचेस कितना जाएगा आपका 45. दिस इज द फॉर्मूला. एग्जामिनर कैन आस्क फॉर्मूला एज वेल, हाउ मेनी नंबर ऑफ मैचेस विल बी देयर अकॉर्डिंग एज पर स्टेयरकेस मेथड इन लीग टूर्नामेंट इफ नंबर ऑफ टीम्स आर 15 और इफ नंबर ऑफ टीम्स आर 10, व्हाटएवर. सो हियर वी आर टेकिंग इफ नंबर ऑफ टीम्स आर, लेट मी गेस, 11. So number of rounds 10, number of matches 11, 11 minus 1 divided by 2, 55. Up, sorry. Yeah, it will come like this. 11 teams का fixture यहां बनाने के लिए हमें ये सब rub करना पड़ेगा. अब देखिए हम fixture बनाते हैं 11 teams का as per staircase method. आपको क्या करना है कि यहाँ पर 1-1-1 लिखते जाइए 10 तक. स्टेयर्स बनानी हमें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. अगर नंबर ऑफ टीम्स आपकी 11 है तो एक यहाँ कम लिखेंगे. जितने भी हैं 12 है तो 11 लिखेंगे, अगर 13 है तो यहाँ 12 करेंगे, 16 है तो यहाँ 15 करेंगे, और इनके आगे काउंटिंग लिख दीजिए 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. ऐसा नहीं होगा कि यहाँ एक और लिख के फिर 11 को आप रिपीट कर दें. नो, जस्ट हियर. और इसके बाद आप पहली सीढ़ी बना दीजिए, वन स्टेयर. अब इसके बाद क्या करना है हमें, 2-2 रिपीट कर दीजिए जितना एंड तक है. बहुत इजी है फिक्स्चर बनाना स्टेयर केस मेथड के अकॉर्डिंग. अब यहाँ क्या लिखोगे आप, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. सेकेंड स्टेयर बना दी. अब यहां क्या आएगा, 3. Then repeat the same thing, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Then make stair again, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Then again repeat, 5. ऐसे ही हम पूरा इसको कवर कर देंगे. यही होगा हमारा स्टेयर केस मेथड. 6, 7, 8, 9, 10, 11. हमें बोर्ड छोटा पड़ जाएगा, उसके बाद हम 4 को रिपीट करेंगे, 3 को एंड देन 2 को. अब 5 के बाद हमारा क्या आएगा, 4, 5, 6, 7, 8.
जो आपका रिपीट करते जाएंगे आप, हमने हमने यहाँ पे जैसे 4 लिख दिया था, सॉरी यहाँ आएगा 6 आएगा, अभी 5 के बाद आएगा हमारा 6, 7, 8, 9, 10, 11, देन अगेन 7 विल कम, देन 9, 10, 11, ऐसे ही आपका स्टेयर शेप में एक फिक्स्चर बन जाएगा, इसलिए हम इसको बोलते हैं फिक्स्चर्स अकॉर्डिंग टू स्टेयर केस मेथड। यहाँ हमने ली थी नंबर ऑफ टीम्स 11, अब अगर हम नंबर ऑफ टीम्स 6 भी लें तो फिक्स्चर सेम ही जाएगा। 6 टीम्स का आपको फिक्स्चर बना के दिखाते हैं, 1, 2, 3, 4, 5 लिखेंगे 6 है तो 2, 3, 1 stair, 2, 2, 2, 2, 3, 4, 5, 6, second stair, 3, 3, 3, 4, 5, 6, third stair, 4, 4, 5, 6, fourth stair, and then this one come here, 5, 6, the last one. This is called staircase method, making pictures as per staircase method. हमने teams कितनी ली यहाँ पर? 6. तो number of matches हमारा कितना होगा? And n minus 1 divided by 2, 15 matches. Let me count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 matches. Number of rounds? 6 hai. N minus 1 means 5. Rounds kitne hai 5? Let me check. 1, 2, 3, 4, 5. Here, very easy way of staircase method. You all got it? फिर भी अगर किसी को ना समझ आए तो next class में जब हम मिलेंगे, आप comment box में अपना comment छोड़ देना. I will try to make you understand again. टेबुलर मेथड वैसे आपके सिलेबस में नहीं है, थोड़ा टिपिकल भी है, अगर आप कहें तो मैं एक आपको क्विक रिवीजन उसको बता देती हूँ। टेबुलर मेथड में क्या होगा कि अगर आपका नंबर ऑफ टीम्स इवन नंबर है, इवन में है, तो आपके जो कॉलम बनेंगे वो बनेंगे n प्लस 1, और ओड में है तो कॉलम बनेंगे n प्लस 2। क्यों? क्योंकि इवन नंबर में हमें बाय देने की जरूरत नहीं है, नो बाय, और ओड नंबर में हमें बाय देनी पड़ेगी टेबुलर मेथड के अकॉर्डिंग। अब कैसे है, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। फॉर एग्जांपल द 5 टीम्स, नंबर ऑफ टीम्स आर 5, मैचेस आपका वही होगा 5 एंड एन माइनस 1, 10 मैचेस यहाँ आएंगे हमारे, और राउंड्स कितना होगा माइनस 1। यहाँ देखिए आप टेबुलर मेथड में आपको क्या करना है, आपके 5 टीम्स हैं तो कॉलम आपको कितने बनाने हैं, एन प्लस 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, दीज आर दी कॉलम्स। देखो स्टूडेंट, इसमें आप क्या करोगे, जो बीच वाला कॉलम है आप सबसे पहले इसको मार्क कर दीजिए, इस कॉलम का हमें कुछ नहीं करना है, ना हमें यहां पर कुछ लिखना है, जस्ट लीव इट ब्लैंक। ओके, अब आप यहां पर सिंपल है, अगर हमने 5 टीम ली है तो कॉलम हमारे कितने बनेंगे, 7 बनेंगे, ऑड नंबर्स है तो एक कॉलम हमें और बनाना पड़ेगा ऊपर या नीचे, या इस टीम को हम कर लेते हैं अभी फिलहाल के लिए 4, 4 टीम्स हैं तो मैचेस होंगे हमारे 4, 6, आई थिंक सो। हियर आप लिख दीजिए इधर ए बी सी डी, आपने 4 टीम्स है, 4 टीम्स के नाम यहां पर आ गए आपके ए बी सी डी, सेम हियर, एंड द लास्ट कॉलम वी विल मेक इट फॉर 4 टीम्स है तो हमें बाय नहीं देनी है, ए बी सी डी ए। अब देखो आप यहां पर आप सीधा लिखते जाओगे 1, 2, 3, 4, 4 टीम्स हैं, यहाँ 2 के नीचे क्या आएगा 3, 4, 1, 4 के नीचे आएगा 3, 3 के बाद आपका आता है यहाँ पर 4, एंड देन इधर 1। इसमें थोड़ा सा टिपिकल ये होता है कि जब आप मैचेस निकालते हैं तो जो फर्स्ट राउंड है उसमें मैच आपका ये जाएगा ए वर्सेस बी, फर्स्ट मैच आ रहा है, सेकेंड आ रहा है आपका बी वर्सेस ई, ऐसे करके, और जो सेकंड आपका आएगा यहाँ पर 4 के 1, 2, 3, इधर आपको 1 के बाद 2 आएगा 3, एंड देन हियर कम 4, आपका जो सेकंड जहां लिखा हुआ है वहां मैच जाएगा सी वर्सेस बी, इट्स अ बिट टिपिकल वन, सो यू डोंट नीड टू वेस्ट योर टाइम ऑन द टेबुलर मेथड, क्योंकि आपका इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा नहीं, आपको तरीका बताया था कि टेबुलर मेथड में फिक्स्चर्स आपका कैसे बनता है।
Okay, the next one here, the next topic we are going to consult. Fixtures हमारा cover हो गया, तो next topic है आपका intramurals and extramural tournament. एक छोटा question आपका इसमें भी बनता है, what do you mean by intramurals and what do you mean by extramurals? इन दोनों words को आप define कर देंगे कि Latin word है, जो Latin भाषा है, उससे ये words निकले हुए हैं intra. Intra का means within. क्या मतलब निकलता है intra का? Within. जिसके अंदर और murals the walls tournament which are going to conduct within the walls that is called intramural tournaments. चार दीवारी के अंदर जो खेल प्रतियोगिताएं होती हैं उनको हम बोलते हैं intramural tournaments. कैसे? Either it can be with the institute or with the campus. दो बातों को समझना बेटा. अभी आपको KVS का एग्जांपल लेकर ही मैं आपको समझाऊंगी. अगर आपका स्कूल में जो इंटर हाउस कॉम्पिटिशन होता है we call that intramural tournaments. जरूरी नहीं है वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो. It can be the competition of art, quiz और debate competition, speech competition जो आपका स्कूल के अंदर अंदर हो रहा है. That's called intramural competition. अब आपने अभी अगर स्पोर्ट्स की बात करें, आपने regional खेला intramural है वो, और जब आप regional आपने जब inter school खेला तो intramural है, और जब आप regional खेलने जा रहे हैं तो उसको बोल देंगे हम extramural. एक्स्ट्रा का मतलब ये भी लैटिन भाषा के शब्द है, इनका भी यही है, आउटसाइड द वॉल. जो आपके कैंपस या इंस्टीट्यूशन की दीवार के बाहर जो कंपटीशन होते हैं दैट्स कॉल्ड एक्स्ट्रा म्यूरल कॉम्पिटिशंस. इसमें डिफरेंस समझना, आप कैंपस और इंस्टीट्यूशन को समझो. केवीएस क्या है? केवीएस एक हमारा पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन है. जब हमने इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन किया तो वो हमारा इंटरम्यूरल था, लेकिन जब हम केवीएस का रीजनल लेवल खेल रहे हैं तो कुछ हद तक वो एक्स्ट्रा म्यूरल है. लेकिन अगर हम केवीएस नेशनल की भी बात करें, केवीएस में नेशनल मीट जो हमारी ऑर्गेनाइज हो रही है, वी कैन से दैट इंट्राम्यूरल एज वेल. व्हाई? बिकॉज़ केवीएस इज अ इंस्टीट्यूट और केवीएस की बाउंड्री के अंदर ही वो टूर्नामेंट हो रहा है जिसमें पार्टिसिपेट कौन कर रहा है? केवीएस के स्टूडेंट्स ऑनली. किसी आउटसाइडर को हम वहां अलाउ नहीं कर रहे हैं. लेकिन एसजीएफआई की बात करें हम तो एसजीएफआई को कभी भी हम इंट्राम्यूरल नहीं कह सकते, बिकॉज इट लॉट्स ऑफ इंस्टीट्यूट्स आर गोइंग टू पार्टिसिपेट देयर. दैट इज एक्स्ट्रा म्यूरल टूर्नामेंट. अब इंट्राम्यूरल और एक्स्ट्राम्यूरल में एक डिफरेंस आपको, जो मेन डिफरेंस था वो आपको बता दिया. लेकिन अगर इंट्राम्यूरल का एक एम है, क्या एम होगा इंट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन की? अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने स्कूल्स में ये कॉम्पिटिशन शुरू कराए थे बहुत पहले, तो शुरुआत इनकी वहीं से हुई थी. अब इसका जो मेन सबसे बड़ा एम है इंट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन का वो है मास पार्टिसिपेशन. कई बार क्या होता है कि जितने भी एक्स्ट्राम्यूरल टूर्नामेंट्स होते हैं उसमें हमारे छटे हुए बच्चे जाते हैं, जो अच्छे बच्चे हैं, वहां मास पार्टिसिपेशन नहीं हो पाता तो बच्चों की स्किल्स डेवलप नहीं हो पाती, या फिर जो एक बार बच्चा जा रहा है वही बार बार जाता जा रहा है क्योंकि स्कूल लेवल पर उनको प्रैक्टिस का कंपटीशन का चांस ही नहीं मिल रहा है. बाहर अकेडमी में खेल रहे हैं या फिर कहीं पे भी कोचिंग ले रहे हैं. तो इंट्राम्यूरल का मेन पर्पस है मास पार्टिसिपेशन. एवरी चाइल्ड विल पार्टिसिपेट इन दैट कॉम्पिटिशन. दैट्स वाई सीसीए गेम्स इन आर एजुकेशन सिस्टम, सीसी एक्टिविटीज जो हो रही है वो इसी वजह से हो रही है. इंट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन का ही पार्ट है वो, कि वहां पर सारा मास पार्टिसिपेशन करके स्टूडेंट्स की हिडन जो उनका कैपेसिटी है, उनका टैलेंट है, उसको हाईलाइट किया जा सके, उसे निखारा जा सके. अब इसका एक तो मास पार्टिसिपेशन है, एंड देन सेकेंड एम क्या, ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? अचीविंग द एम ऑफ एजुकेशन. मैंने आपको बताया था एजुकेशन का एम क्या होता है, लर्निंग न्यू एक्सपीरियंसेस. अब वो न्यू एक्सपीरियंसेस है, ऐसा ही तो नहीं है कि आप सिर्फ ब्लैक बोर्ड और चौक एंड डस्टर के थ्रू आपको एजुकेट किया जा रहा है. प्रैक्टिकली आप उसमें इन्वॉल्व हो, आपको लीडरशिप स्किल्स आए, आप में अगर आर्ट का टैलेंट है तो आपको आर्ट का प्लेटफॉर्म दिया जाए. पहले का सिस्टम था कि सिर्फ बुक्स को लेके ही बच्चे को एजुकेट किया जाता था कि पढ़ो पढ़ो पढ़ो, बट नाउ इन दिस डेज आपका म्यूजिक में इंटरेस्ट है तो आपको म्यूजिक का प्लेटफॉर्म दिया जाता है, आर्ट का है, कल्चरल एक्टिविटीज का है, पोएट्री का है, तो आपको पोएट्रेट बनने के लिए भी प्लेटफॉर्म स्कूल्स में दिया जाता है. देन दिस हेल्प्स इन टू अचीविंग द एम ऑफ एजुकेशन, एंड देन अचीविंग द गोल ऑफ एजुकेशन. देन अनदर वन इज जनरल डेवलपमेंट ऑफ द स्टूडेंट. एजुकेशन ने क्या कर दिया है हमारे, अगर एजुकेशन सिस्टम की बात करें हम, तो जो मोस्टली स्टूडेंट्स हैं इतना फिजिकल एक्टिविटीज हमारी कम है. अभी जो सिनेरियो थोड़े टाइम में चेंज हुआ है उसको, स्कूल्स ने बिल्डिंग बनानी शुरू कर दी थी और ग्राउंड के एरियाज को रेस्ट्रिक्ट कर दिया था. सीबीएसई ने फिर क्या निकाले, नॉर्म्स निकाले कि अगर आप पर्टिकुलर एरिया ग्राउंड के लिए नहीं दोगे तो वो आपकी एफिलिएशन रद्द कर देंगे.
उसके बाद ग्राउंड स्टूडेंट्स को दिए गए तो उनका जनरल डेवलपमेंट होना शुरू हुआ है। गेम पीरियड को कंपलसरी किया गया है कि एवरी डे एवरी स्टूडेंट विल गेट 1 आवर फॉर फिजिकल एक्टिविटी सो ही कैन डू हिज जनरल डेवलपमेंट एटलीस्ट। अगर बुक्स में उसको कुछ नहीं भी निकलता है तो अपने हेल्थ के लिए तो वो कॉन्शियस हो, उसका जो मोटर स्किल्स डेवलपमेंट है वो तो हो। दैट इज द मेन एम ऑफ इंट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन, दैट्स वाई हियर। ओके, अब ऑब्जेक्टिव क्या होता है इंट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन का, उद्देश्य क्या जाएगा इसमें? आप खुद सोचिए कि इंट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन स्कूल में क्यों ऑर्गेनाइज किया कराए जा रहे हैं। आपके स्कूल में इंटर हाउस कॉम्पिटिशन होते हैं किस लिए होते हैं? द फर्स्ट थिंग इज आपको इक्वल अपॉर्चुनिटी गिवन टू एवरी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट्स को आपने इक्वल अपॉर्चुनिटी दे दी, दे विल कम विदाउट हेजिटेशन बिकॉज इट्स अ लो लेवल कॉम्पिटिशन। एंड द सेकेंड वन इज यू कैन सेलेक्ट बेस्ट स्टूडेंट्स आउट ऑफ द योर स्कूल स्टूडेंट्स फॉर रिप्रेजेंटिंग एट आउटसाइड, रिप्रेजेंटिंग योर स्कूल एट रीजनल लेवल, नेशनल लेवल। सो you have not to waste your time for selecting hidden talent, that is the platform। and then ek students mein ek bhavna hoti hai haarne ki bhavna, aur jo haar ko accept nahi kar pata usme kya aa jati hai? ego। ego kya lata hai? aapke andar jealousy। to ye cheez hame players mein nahi chahiye, ye khatam karni hai, is ego ko khatam karna hai। हार को एक्सेप्ट आप कब कर पाएंगे? आप डायरेक्ट अगर रीजनल चले गए स्कूल में, आपने कभी हार ही नहीं एक्सेप्ट करी और रीजनल में हार गए हो, आप क्या करोगे? डिप्रेस हो जाओगे, अपोनेंट टीम पे गुस्सा करोगे और कई बार तो ग्राउंड में ही मारपीट शुरू हो जाती है, रेफरी को रेड कार्ड दिखाना पड़ता है, इवन इन इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन एज वेल, अगर आपके इमोशंस पे आपका कंट्रोल नहीं है। तो इस जेलसी और ईगो को खत्म करता है स्टूडेंट्स को स्पोर्ट्समैनशिप सिखाते हैं इंटरमीडियट कॉम्पिटिशन, उनको अपनी हार को एक्सेप्ट करना सिखाते हैं। एक्चुअल में हार हार नहीं होती, एक लेसन होता है आपका फर्दर प्रैक्टिस के लिए। देन डेवलपिंग सेल्फ एस्टीम, इंटरमीडियल टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज करने का एक मेन ऑब्जेक्टिव है ये कि स्टूडेंट्स में अपनी सेल्फ एस्टीम डेवलप हो, वो अपने आप से प्यार करें, अपनी स्किल्स को निखारें और उनसे प्यार करें। देन प्रोवाइडिंग हेल्दी रिक्रिएशन, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, रिक्रिएशन बच्चों को प्रोवाइड करना। आप स्कूल में एथलेटिक मीट कराते हैं, स्पोर्ट्स मीट कराते हैं, स्पोर्ट्स डे हो, एनुअल स्पोर्ट्स डे हो, तो सारे बच्चे बड़े खुश हो जाते हैं एक रिक्रिएशन के लिए, वो उनको एनर्जी बूस्ट हो जाती है और वो नेक्स्ट टाइम जब स्टडी पे फोकस करते हैं तो अच्छा कॉन्सेंट्रेट होकर फोकस करते हैं। तो रिक्रिएशन शुड बी प्रोवाइडेड एट एवरी स्कूल, टाइप्स कैन बी डिफरेंट, ये जरूरी नहीं है कि स्पोर्ट्स के थ्रू ही आप रिक्रिएशन प्रोवाइड कर रहे हैं, कोई डांस कॉम्पिटिशन भी कर सकते हैं, फोक डांस, देन क्लासिकल डांस, देन सिंगिंग कॉम्पिटिशन, द मेन थिंग इज टू प्रोवाइड रिक्रिएशन टू द स्टूडेंट। अनदर वन, अगर हम गेम्स एंड स्पोर्ट्स की बात करें तो इंट्राम्यूरल क्या प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है? लर्निंग स्किल्स इन डिफरेंट गेम्स एंड स्पोर्ट्स। आप जब कॉम्पिटिशन कराओगे, आप एक प्रैक्टिकली, मैंने भी फील किया है इस चीज को, आप बच्चों को पढ़ा रहे हो, बास्केटबॉल स्किल्स सिखा रहे हो, ड्रिबलिंग, पासिंग, व्हाटएवर, और जब तक आप उसमें टूर्नामेंट नहीं करा रहे हो बच्चे उतना गौर नहीं करेंगे, उस चीज को नहीं सीख रहे हैं। वहीं आप अनाउंस कर दो नेक्स्ट वीक इंटर हाउस बास्केटबॉल टूर्नामेंट है, बच्चे सीखेंगे भी, स्किल्स को लर्न भी करेंगे, आपको भी उसमें इन्वॉल्व होने की कम जरूरत पड़ेगी, वो अपने आप ही नेट को सर्च करेंगे कि हमारे हाउस का कॉम्पिटिशन है, वी आर गोइंग टू पार्टिसिपेट फ्रॉम आर हाउस साइड, तो इंटरनेट से सर्च करेंगे, वीडियोस देखेंगे यूट्यूब पे, उन स्किल्स को डेवलप करेंगे, लंच टाइम में प्रैक्टिस करेंगे और अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करेंगे। वाई? बिकॉज ऑफ द इंट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन, दैट इज द मेन बेनिफिट। एंड देन एक्सपीरियंस ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स, आपने क्लास प्रैक्टिस में जब प्रैक्टिस की है तो आपकी वो स्किल्स इतनी एक्सपीरियंस नहीं कर पाते हो कि आप उनको ऑर्गेनाइज कैसे करो, तो लेकिन जब आप कॉम्पिटिशन में उस स्किल्स को ऑर्गेनाइज करते हो तो आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है। ओके, अब आते हैं हम एक्स्ट्रा म्यूरल्स पे। एक्स्ट्रा म्यूरल्स मैंने आपको बताया था आउटसाइड द वॉल, दैट्स कॉल्ड एक्स्ट्रा म्यूरल कॉम्पिटिशंस। तो इसके टाइप्स क्या है? ये भी लैटिन भाषा का ही वर्ड है। एक्स्ट्रा म्यूरल कॉम्पिटिशंस में जब हम टाइप की बात करें तो फर्स्ट आता है फ्रेंडली मैचेस। आप दो के भी आपस में मिलके मैच रख लें, दिल्ली के ही आउटसाइड द स्कूल दे आर गोइंग, सो इट्स अ फ्रेंडली मैच, एक्स्ट्रा म्यूरल कॉम्पिटिशन जस्ट टू रिक्रिएशन और टू मोटिवेट द स्टूडेंट्स, और कॉम्पिटिशन से पहले उनको एक प्लेटफॉर्म देना कि कॉम्पिटिशन कैसा होगा, वो स्ट्रेस में प्रैक्टिस करें जिस स्ट्रेस में उनको कॉम्पिटिशन में परफॉर्म करना है। एंड देन द सेकेंड वन इज इंटर स्कूल और इंटर कॉलेज टूर्नामेंट, इंटर कॉलेज आइदर स्कूल और आइदर इंस्टीट्यूट टूर्नामेंट, द सेकेंड टाइप ऑफ टूर्नामेंट। एंड द थर्ड वन इज ओपन कॉम्पिटिशन, इसमें ओपन रखते हैं, जरूरी नहीं है कि आप किसी स्कूल में पढ़ रहे हो तो ये चैलेंज कॉम्पिटिशन होते हैं, कैश अवार्ड कॉम्पिटिशन होते हैं, जिनमें बच्चे पढ़ रहे हो या ना पढ़ रहे हो, ओपन एज कैटेगरी होती है तो वो कॉम्पिटिशन इसमें एक्स्ट्रा म्यूरल कॉम्पिटिशन में आते हैं। अब अगर ऑब्जेक्टिव की बात करें, एक्स्ट्रा म्यूरल कॉम्पिटिशन का ऑब्जेक्टिव क्या है?
सेम जो डेवलपमेंट इंट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन से होता है वही डेवलपमेंट एक्स्ट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन से होता है, लेकिन अगर स्पोर्ट्समैनशिप की बात करें कि स्पोर्ट्समैनशिप की जो फीलिंग है वो हमारी ज्यादा डेवलप होती है एक्स्ट्राम्यूरल कॉम्पिटिशन से। स्पोर्ट्स खेल को खेल की भावना से खेला जाता है, हार जीत को एक्सेप्ट किया जाता है, दूसरा का जो टैलेंट है उसको प्रेज करना भी एक अच्छे खिलाड़ी का गुण है। ऐसा नहीं है कि सामने वाले बच्चे ने बहुत अच्छे से टीम बहुत अच्छे से खेली और आप उसको प्रेज नहीं करते, बोल देते तो रेफरी ने वही खिला दिया या चीटिंग हो गई, वेदर हमारे अकॉर्डिंग नहीं था, सो मेनी एक्सक्यूजेज आर देयर। बट अ गुड स्पोर्ट्समैन ऑलवेज प्रेज द अपोनेंट स्किल्स इफ ही इज रियली गुड और शी इज रियली गुड, एंड देन लर्न अबाउट न्यू रूल्स एंड रेगुलेशंस। आप इंटरम्यूरल जब कॉम्पिटिशन कर रहे हो तो रूल्स एंड रेगुलेशंस तो आपको पता होती है, बहुत पता होता है, लेकिन उनको प्रैक्टिकली वे करें तो जब एक्स्ट्रा म्यूरल कॉम्पिटिशंस होते हैं तो वहाँ कई बार अच्छे प्लेयर्स भी आते हैं, वहाँ ऑफिशियल्स ट्रेंड होते हैं, अब वो भी आपको रूल्स बताते हैं और आप बाय स्पेक्टेटर्स बींग अ स्पेक्टेटर दूसरी टीम्स का जब मैच देखते हो आपका कल्चर ट्रांसफर होता है एक दूसरे से, आप एक दूसरे को कल्चर को जानते हो कि कैसे कहाँ पर क्या हैबिट्स हैं। जब हम इंडिया में नेशनल लेवल के लिए जाते हैं तो कल्चर ट्रांसफर होता है, यूनिटी को डेवलप करते हैं। और एक्स्ट्रा म्यूरल कॉम्पिटिशन जो सबसे बड़ा इसका इंपॉर्टेंट रोल है वो है सोशल स्किल्स डेवलपमेंट। सोशल स्किल्स आपका डिसिप्लिन, कोऑपरेशन, कोऑर्डिनेशन, आपस में तालमेल बिठाना, एक दूसरे को समझना, वो स्किल्स डेवलपमेंट पे आपका एक्स्ट्रा म्यूरल कॉम्पिटिशन के थ्रू होती है। अब आपका जो फर्स्ट चैप्टर है वो ऑलमोस्ट कवर हो गया है, लेकिन इसमें छोटा सा एक टॉपिक रह गया है शायद, स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम। स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम आपको बताने की जरूरत इतना कुछ खास नहीं है, आप थ्योरेटिकली पढ़ोगे तो भी आ जाएगा कि जैसे स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम क्या है कि एक स्पेसिफिक थिंग को लेकर किसी एक पर्पज से, पर्टिकुलर पर्पज से जब कोई प्रोग्राम किया जाता है तो उसको हम बोलते हैं स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम। फॉर एग्जाम्पल आप अभी हो सभी बच्चे 12th क्लास में, तो होपफुली बिफोर 4 years जब ओलंपिक होने थे, रियो ओलंपिक थे, तो उससे पहले हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने रियो रन कराया था और मोस्टली स्कूल से स्टूडेंट्स एक बहुत बड़ा ग्रुप बन के दिल्ली के नेशनल स्टेडियम में इकट्ठे हुए थे और उन्होंने ओलंपिक जो खेलने जा रहे थे उनको मोटिवेट करने के लिए वहां रन किया था। वो क्या था? रन फॉर रियो, दैट वॉज द स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम जो उन प्लेयर्स को मोटिवेट करने के लिए किया था। और इनमें तो क्या क्या प्रोग्राम आते हैं आपका, जैसे स्पोर्ट्स डे है, देन हेल्थ रन, रन फॉर फन, रन फॉर अवेयरनेस, रन फॉर यूनिटी, रन फॉर स्पेसिफिक कॉजेज। अगर कई बार कैंसर की जो टीम्स होती हैं वो कैंसर के लिए फंड इकट्ठा करने के लिए एक हेल्थ रन या मैराथन रन, क्रॉस कंट्री, दिल्ली में भी कई बार ऐसे इवेंट्स होते रहते हैं, दैट्स ऑल कॉल्ड स्पेसिफिक स्पोर्ट्स प्रोग्राम्स। इनकी अगर प्लान, नेशनल स्पोर्ट्स डे इज ऑल्सो द वन पार्ट ऑफ दिस। सो स्टूडेंट्स वी हैव डन विद आवर फर्स्ट चैप्टर फॉर द 12th क्लास, प्लानिंग इन स्पोर्ट्स। आपकी कोई भी क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, आई विल ट्राई टू रिप्लाई योर क्वेरीज आंसर। एंड द नेक्स्ट क्लास विल बी टुमारो द सेम टाइम 5 PM। आपको बता दूं कि जो कल योगा से रिलेटेड, तो 12th का जो चैप्टर है 3rd chapter है योगा उसका, और 11th का है 5th chapter। दोनों क्लासेस हमारी कंबाइंड होंगी, वाइस वर्सा चलेंगी, क्योंकि कॉन्सेप्ट दोनों के सिमिलर है। तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि 11th 12th दोनों ही क्लास के स्टूडेंट्स कल की क्लास को अटेंड करेंगे, एंड वी विल सी यू एट 5 PM। जय हिंद।